दोस्तों इसको हम लोग उड़ा दे रहे हैं। अब इसको बस वीडियो बनाते थे हम लोग। अब जा भाई तुम चले जाओ, हमारा वीडियो बन चुका है, देख सकते थे। और इधर बहुत सारा है दोस्तों, इधर नदी है और हम लोग अभी इसको उड़ा देंगे। एक किस ले लेते हैं इसको, अब इसको हम उड़ा देते हैं। दोस्तों हम इसको उड़ा दिए, बाय बाय।